आज जो ब्लॉग की शुरुआत है वो ऑफिस के दोपहर के खाना खाने के बाद से हो गई है। आज सुबह से मूड ही नहीं किया, वो भी अभी अचानक ध्यान आया कुछ खा के मैं उठा हूँ तो ये देखिए नज़ारा। ये भाग्य सर है जिनका प्लेट जो खाने का तो दुनिया का सबसे छोटा प्लेट है ये। और हर बार ये देखिए क्लास 2 का बच्चा जाएगा इतना बड़ा, इससे भी बड़ा लेके जाएगा। हाँ, क्लास 2 का बच्चा भी इससे बड़ा लेके जाएगा, लेकिन ये हर बार गिराता है और हर बार पूछता भी है खाने के बाद। हाँ, गिरने का कारण यही था कि ये डब्बे में सारे डब्बे बड़े स्लिप हो गया। चलिए राहुल सर, अरे हाँ चलिए, इतनी मेहनत मत कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और ब्लॉग की शुरुआत जो है लंच के बाद से सीधे शाम के 6:20 में हो रही है। उसके पीछे 2-3 वजह है। एक तो ये है कि वीडियो पुराना 3-4 हो गया तो उसमें टाइम काम है, सब कुछ छोटे छोटे बहुत सारी चीज़ें हैं। मंथ का एंड चल रहा है और मैं अपने टारगेट के करीब हो रहा हूँ। दिसंबर 31 तक नॉन स्टॉप जनता कर्फ्यू से ब्लॉग शूट करने हैं, तो उसमें बस 5-6 दिन और बचे हैं। तो बस अब ड्रेन्ड हो गया हूँ, इतना ना ब्लॉग शूट कर लिया, इतना ना ब्लॉग शूट कर लिया, रोज़ शूट करना, एडिट करना, शूट करना, एडिट करना, ब्रेक तो बनता है। 8 महीने में एक ब्रेक तो चाहिए, तो वो ब्रेक का टाइम आ रहा है। लास्ट के 5-6 दिन बचे हैं और सिग्नल के 4 सेकंड बचे हैं, तो थोड़ा चला लेते हैं विदाउट ब्लॉगिंग किए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाता है। नहीं, एसी बहुत चल रखा है आपने। हाँ, एसी बहुत चल रही थी आपकी गाड़ी की। हाँ अभी तो चालू भी नहीं की गाड़ी, इसके चल है अंदर से। अच्छा हाँ, चालू रखी थी ना गाड़ी मैंने। चाय भाई पहले चाय पिला दिए, चाय पिया जाए फिर। चाय पिया मेरा जाए भी पहले। सर फट रहा है। एकदम गर्मा गर्म दीजिएगा। खोल रही है गर्मा। मसाले वाली है ना। और अच्छा है, वसीम भाई के फरमाइश पे जो है अब आज स्पेशली यहाँ है। अब देखते हैं कैसा मिलता है टेस्ट। मेरे को चटके लग गए। नहीं, ठंडी है चाय। तो ये चाय वसीम भाई ने स्पेशली यहाँ है। ये इस चाय की खासियत ये है कि ये अजमेर स्टेशन है, पुष्कर टी, वहाँ की चाय है। और टेस्ट पता ही नहीं चल रहा है क्या एक्चुअल में, समझ में नहीं आ रहा है क्या टेस्ट, क्या है फ्लेवर, क्या है, बस पी रहे हैं। मसाला टी है बस। चलिए, अभी तिवारी में भी है, इशारों में बात हो रही है, तिवारी ब्रदर्स है। देखते हैं समोसा ले लेते हैं। बट ओवरऑल चाय अच्छी है। चाय का मैं बता दूँ फीडबैक, बात कट के रह जाती है। चाय अच्छी है। 40 रुपये, 42 रुपये, 42 रुपीज़ है, विच इज़ कॉस्टली, अ बिट कॉस्टली, बट डिफरेंट है ना। हाँ, टेस्ट अलग ही है। चटनी दे दी है, चटनी का तो मज़ा है साहब। वसीम भाई को मैंने दे दिया है समोसा का चटनी और मैं पकड़ लिया और समोसा। आज तो घर के बाजू में ही लगता समय बीत जाएगा वसीम भाई, हम लोग इधर ही रह जाएंगे आज। बस हम निकलेंगे साथ। पक्का भाई, अपने को समोसे से प्यार नहीं है। ये हरी चटनी और मीठी चटनी, हाँ हाँ हाँ, समझो जैसे लग रहा है जैसे ये दुनिया की आखिरी मीठी चटनी है। इसके बाद मीठी चटनी कहीं मिलेगी नहीं। जो हिसाब से आप खा रहे हो ना, अटैक कर रहे हो, चार्ज भी नहीं ले रहे हो। औसम, अब अंदर आ जाइए, थोड़ा समोसा भी खा लेते हैं। 2 3 4 5 बोलो नहीं, 6 7 आँख में पानी, बाप रे, नहीं बोलो, और 7 ही हुआ, 8। खुजली हो रही है आपके हाँ, मैं बोल के दिया था, पर अच्छा लगेगा, करो अभी जितना हो रहा है। आएगी और 2-3 अभी, टेंशन मत लो। 8 पार्टी आई। आँख फाड़, देखो रो दिया, लिटरली रो दिया। 9। पानी आ गया आग से। सो वसीम भाई से आज नया चीज़ सीखने को मिला। ये है चिकनी। ये बॉटल 20 रुपए की, बहुत कमाल की बॉटल है। 13 बार छींक हो चुका है पीछे, सर्दी थी, अंडर प्रोसेस है। तो मैं सोचा बीच में पानी, आंखों से पानी, आँख नाक सब पूरा फुल फ्रेश कर देगा आपको। कल को अगर आपको सर्दी हो जाए या ऐसा फील हो, नाक में इचिंग हो रही है, तो छींकनी लाने का 20 रुपए का, इसको खोल के थोड़ा सा खींचने का और रिलैक्स हो जाएगा। फिर छू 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 चलेगा। 13-14 हो चुके हैं।
कार के अंदर ही फिरकी लेते हुए जाएंगे। काफ़ी भीड़ है और क्योंकि ट्रैफिक स्लो मूविंग नहीं चली वसीम भाई, सारे शॉप्स को बंद करवा दिया गया है। रोके को क्या करेंगे रोके वसीम भाई? मास्क की तैयारी चल रही है। ये देखो ना, लोग आए हुए हैं, ये देखो इधर भी लोग आए हुए हैं। सेंटा भी आया हुआ है। सेंटा क्लॉज हो रहा, सेंटा क्लॉज एक मर्सिडीज दिला दो। ये देखो क्या क्या बांट रहा है, सब फोटो सेल्फी सब ले रहे हैं। गले भी लग रहे लोग, गले वाले मिल रहे हैं। चलिए हो गया। मैं तो सोच रहा हूँ सारी दुकानें बंद करा दी गई हैं। हम लोग फाइनली जो है अभी, क्या वसीम है कैसे लग रहे हैं? Cool looking? You also looking cool. हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं अभी। मतलब जैसे बचपन में हमारे हर किसी के हर किसी के लोकेशन में एक ऐसा एरिया होता है घर के आसपास जहाँ लोग चक्कर काटते हैं, 1 राउंड 2 राउंड 3 राउंड 4 राउंड। हमने वैसे यहाँ पे 3-4 राउंड एक ही रोड पे लगाए हैं एकदम फुल। कैप लेने के लिए वेट किया है, पुलिस वाले की फटकार सुनी है, बट कैप ले लिया है। और अभी यहाँ से हम लोग निकलेंगे कार्टर्स के लिए, कार्टर्स रोड जाएंगे, कार्टर रोड से होते हुए फिर वाया घर जाएंगे। बट कैप सेलिब्रेशन, मैरी क्रिसमस ऑल ऑफ यू। इसी बात पे सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। हमारा बैंड्रा में बिल्ली लड़ाई भी चालू है। बिल्ली वर्सेस बिल्ली। डोंट डिस्टर्ब। हाँ भाई, कॉफी के लिए बाहर निकल रहे हैं तुम्हारे पास। अरे बात चलो आ रहे सो कार्टर रोड में है। हमने सोचा कि हमने टोपी लिया है तो टोपी लोगों को दिखा दे थोड़ा, तो लोग देखेंगे नहीं मज़ा कैसे आएगा। और कॉफ़ी पीना है, भैया के पास में कॉफ़ी पीना है। वसीम भाई के सर में जो है काफ़ी दर्द है,